बच्चों को कोल्ड में नहीं नहलाना चाहिए। इससे बच्चों को खांसी बढ़ जाती है, सर्दी बढ़ जाती है, इवन फीवर बढ़ जाता है। तो क्या ये सच है? नहीं, ये कम्प्लीटली मिथ है। इवन बच्चों को हमें कोल्ड में नहलाना चाहिए, उससे बच्चों को और भी ज़्यादा आराम फील होता है। उनको कफ में रिलीफ फील होता है कि बॉडी में बहुत सारे जम्स होते हैं, वो खांसते हैं, छींकते हैं, तो बहुत सारे जम्स बच्चों की बॉडी में आ जाते हैं। तो हमें इस टाइम पर हाइजीन और भी ज़्यादा मेंटेन करने की ज़रूरत होती है। तो हमें बच्चों को सर्दी, खांसी, इवन फीवर में भी नहलाना चाहिए। हाँ, अगर बच्चों को फीवर बहुत ज़्यादा है तो उस टाइम पर आप अवॉइड कर सकते हैं, बट अगर फीवर मीडियम है और सर्दी खांसी मीडियम है तो आप बच्चों को डेफिनेटली नहला सकते हैं।